आज मैं एक बहुत ही शानदार सा एक सनसेट पेंटिंग करूँगा। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स यही थी हमारी आज की पेंटिंग। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको आज की ये पेंटिंग बहुत ही अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। और अगर आप जानना चाहते हैं कि आज की मैं इस पेंटिंग में मैं कौन से कलर को यूज़ किया हूँ और कौन सा पेंटिंग बोर्ड पर आज की इस पेंटिंग मैंने की है, तो उसके लिए मैंने 2 अलग से वीडियो बनाया हुआ है जहाँ पे मैंने दिखाया है कि मैं कैसे इस कलर को अपने घर में बनाता हूँ और मैं कैसे इस पेंटिंग बोर्ड को मैं अपने घर में बनाता हूँ। तो वो 2 वीडियो का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दे रखा है। आप अगर वो 2 वीडियो एक बार देखेंगे तो आपको पूरा का पूरा डाउट क्लियर हो जाएगा मेरे इस कलर के बारे में और मेरे इस पेंटिंग बोर्ड के बारे में। तो फ्रेंड्स, जिन लोगों ने अभी तक मेरे को इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है वो ज़रूर से जाकर मेरे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। मेरा इंस्टाग्राम का लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दे रखा है। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।